الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعاشروهن بالمعروف وقال النبي صلى الله عليه وسلم تهادوا تحابوا وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث آخر ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم حاضرین جمعہ پیارے بچوں نوجوان دوستوں سامعین و سامعات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تمام تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبہ ہیں جو ہمارا اور آپ کا خالق اور مالک ہے اور جس کے قبضِ قدرت میں ہماری جانیں ہیں لاکھوں درود و سلام ہوں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر جو ہمارے اور آپ کے ہادی رہبر اور رہنما ہیں اللہ تعالیٰ آپ پر آپ کے آل و اولاد پر آپ کے اصحاب پر کروڑوں اور بے شمار درود و سلام نازل فرمائے پیارے بھائیوں آج کا جو خطبہ جمعہ کا جو ہمارا موضوع ہے وہ ہے خاندان کو مضبوط بنانے میں مرد کا کردار پیارے بھائیوں ہم اور آپ جانتے ہیں کہ کوئی بھی گھر اسی وقت بہترین گھر بن سکتا ہے کوئی بھی خاندان اسی وقت بہترین خاندان بن سکتا ہے جبکہ اس کے جو بنیادی پارٹس ہیں اس کے جو بنیادی پلرز ہیں جب وہ مضبوط ہوں تبھی ایک بہترین خاندان اور بہترین گھر اور بہترین سماج اور معاشرہ وجود میں آ سکتا ہے لیکن اگر یہ چیزیں نہ ہوں اور جو بنیادی اکائی ہے میاں بیوی کسی بھی خاندان کا جو بنیادی اکائی ہے یعنی میاں اور بیوی اگر وہ آپس میں ٹوٹے ہوئے ہوں اگر وہ آپس میں بکھرے ہوئے ہوں اگر ان کے آپس میں دلوں میں ان کے آپس میں نفرت ہو بغض ہو عداوت ہو لڑائی جھگڑے ہوں فساد ہوں تو پھر آپ یاد رکھیے کہ کوئی بھی گھر بہترین گھر نہیں بن سکتا ہے کوئی بھی خاندان بہترین خاندان نہیں بن سکتا ہے اگر آپ بہترین گھر اور مثالی گھر کا خواب دیکھتے ہیں اگر آپ مثالی خاندان کا خواب دیکھتے ہیں تو اس کے لیے جو دو بنیادی اکائی ہیں میاں اور بیوی ان دونوں کا کردار بہت اہم ہوتا ہے لہذا ان دونوں کرداروں کو اپنے اپنے دائرے میں رہتے ہوئے بہترین کردار نبھانے کی کوشش کرنی چاہیے تبھی جا کر کے مثالی گھر اور مثالی خاندان وجود میں آئے گا اور جب مثالی گھر اور مثالی خاندان وجود میں آئے گا تو پھر بہترین صالح معاشرہ بھی وجود میں آئے گا بہترین سماج بھی وجود میں آئے گا کیونکہ سماج اور معاشرہ گھر اور خاندان سے مل کر کے بنتا ہے کوئی سماج کوئی معاشرہ بغیر گھر کے بغیر خاندان کے نہیں بنا کرتا ہے کوئی بھی خاندان کوئی بھی معاشرہ کوئی بھی سماج ایسے ہی وجود میں نہیں آتا ہے اس کے لیے بنیادی چیز گھر ہے اور گھر کے اندر جو دو بنیادی اکائی ہیں میاں اور بیوی ان دونوں کا آپس میں تال میل ان دونوں کا آپس میں محبت ان دونوں میں آپس کے ایک دوسرے کے حقوق کو ادا کرنا یہ دونوں چیزیں بہت اہم کردار ادا کرتی ہیں
प्यारे भाइयों, इस सिलसिले में उमूमन हमारा मामला ये होता है कि हम तमाम तर जिम्मेदारी औरतों के सर पर थोप देते हैं कि घर की जिम्मेदार वही है, घर के तमाम मामलात को संभालने का पूरा काम उसी के जिम्मे है। लेकिन मैं आज आपको बताऊंगा कि एक घर को बनाने में, एक घर को मिसाली घर बनाने में, एक ख़ानदान को मिसाली ख़ानदान बनाने में एक मर्द का कितना बड़ा किरदार होता है, उसको आज हम समझेंगे इंशाल्लाह। कि अगर मर्द अपने फ़राइज़ से, अपने वाजिबात से, अपने हुकूक़ से अगर गाफिल हो जाए और जो ज़िम्मेदारी अल्लाह ने उसको दी है उस ज़िम्मेदारियों से ओहदा बर हो जाए वो, तो फिर घर टूट जाते हैं, घर बर्बाद हो जाते हैं और इस तरह से समाज और माशरा बिल्कुल डैमेज हो जाता है। प्यारे भाइयों, इस सिलसिले में चंद बातें मैं आप हजरात के सामने रखूंगा जो एक मर्द के करने का काम है कि वो किस तरह से अपने घर को मिसाली घर बना सकता है, अपने ख़ानदान को मिसाली ख़ानदान बना सकता है। तो प्यारे भाइयों, सबसे पहली चीज़ तो ये है कि अगर कभी ऐसा हो कि माँ ने, बहन ने हमारे पास बीवी की शिकायत की, या हमारी बीवी ने मेरी बहन की या वालदा की शिकायत की, तो फिर फौरी तौर पर हम कुछ न कहें। यहाँ पर मर्द का किरदार देखें कि फौरी तौर पर हम उनकी शिकायतों को सुन करके तहकीक में न लग जाएं। तहकीक का मतलब यह है कि फौरी तौर पर जाकर के उसको बोलना कि तूने ऐसा क्यों कहा, तूने ऐसा क्यों किया, अम्मी तो ऐसा बोल रही थी, बहन तो ऐसा बोल रही थी। बल्कि अगर आप देखेंगे तो इस सिलसिले में जो मर्द का जो अहम किरदार होता है वो ये कि बीवी अगर कोई शिकायत कर रही है माँ की या बहन की, तो ऐसी सूरत में फौरी तौर पर उसकी बातों को सुनकर फौरन कोई रिप्लाई न दें, बल्कि उसको दूसरे टाइम के लिए उसको मुलतवी कर दें। क्योंकि आप जानते हैं कि वालदा का जो मकाम और मर्तबा है, मिसाल के तौर पर बीवी ने शिकायत की कि आपकी अम्मी ने ऐसा कहा, आपकी वालदा ने ऐसा कहा, आपकी बहनों ने ऐसा कहा, तो अगर हम माँ पर उलट पड़े तो ऐसी सूरत में माँ के दिल से जो आह निकलेगी वो हमारी दुनिया और आखिर तबाह बर्बाद कर देगी। क्योंकि मकाम, जो माँ का मकाम और मर्तबा है, अल्लाह ने जो उसको इज्जत दिया है, जो मकाम और मर्तबा दिया है, उस मकाम और मर्तबे से अगर हमने उसको, उसके मकाम और मर्तबे को पहचानने की कोशिश न की, और बल्कि उसको हमने यूं ही आम औरतों की तरह समझ लिए और हम उस पर चढ़ दौड़े, उसको हमने गुस्से से बोलना शुरू कर दिए, उसकी खामियां और उसकी बुराइयां हमने उसको गिनानी शुरू कर दिए, तो फिर जाहिर सी बात है फिर हमारी दुनिया भी तबाह बर्बाद हो जाएगी, हमारी आखिरत भी तबाह बर्बाद हो जाएगी। इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, हुमा जन्नतुका व नारुक, कि तुम्हारी जन्नत भी है और तुम्हारी जहन्नम भी है। आदमी अपने वालिदैन की खिदमत करके, खुसूसन वालिदा की खिदमत करके आदमी चाहे तो अपनी जन्नत बना ले और चाहे तो वही जहन्नम भी उसके लिए बन सकती है। इससे पहले जुमा को मैंने आपको एक हदीस सुनाया था कि एक शख्स आता है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और कहता है कि हमारे हुस्न सुलूक का सबसे ज़्यादा मुस्तहिक कौन है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं तुम्हारी माँ। और इस तरह तीन मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके सवाल के जवाब में फरमाते हैं तुम्हारी माँ, और चौथी मरतबा फरमाते हैं कि तुम्हारा बाप। तो ये एक मर्द का किरदार ये है कि अपने वालिदैन में ख़ास तौर पर माँ के मकाम और मर्तबे को अच्छी तरह समझे, फौरी तौर पर माँ पर पिल ना पड़े, फौरी तौर पर सवाल जवाब ना करें। बल्कि अगर ऐसा है और वाकई वालदा की गलती है तो ऐसी सूरत में हत्तल इम्कान इस बात की कोशिश करें कि माँ से दुबदु गुफ्तगु ना करते हुए अगर बड़ी बहन है तो उसके ज़रिए से बात को कहलाए, माँ को समझाने की कोशिश करें। इसी तरह से बीवी के ज़रिए से तोहफे और तहाइफ भी दिलाएं, सास को तोहफे और तहाइफ भी दिलाएं, यानी अपनी बीवी को कहें कि ये फला चीज़ मैं लेकर आया हूँ तुम जाकर अम्मी को दो। इससे क्या होगा, इससे मोहब्बत बढ़ेगी, इससे मोहब्बत बढ़ेगी, अपनाइत बढ़ेगी।
इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, तहद्दो तहब्बु, यानी हदिया लिया दिया करो। इससे क्या होगा, इसके ज़रिए से आपस में मोहब्बत बढ़ेगी, इसके ज़रिए से मोहब्बत को बढ़ाओ। तो अगर हमारी बीवी है और माँ के दरमियान और बीवी के दरमियान अनबन है, लड़ाई झगड़े चल रहे हैं, बातचीत नहीं हो रही है, तो ऐसी सूरत में ये भी कोशिश करनी चाहिए कि अपनी बीवी के ज़रिए से वालिदा तक हदिया पहुँचाए, बीवी के ही हाथों, ताकि उसको अच्छा लगे, उसको एहसास हो कि मेरी बहू बड़ी अच्छी बहू है। एक खातून बहुत परेशान थे, बहुत ज़्यादा परेशान थे अपनी सास से, तो उसने एक मौलवी साहब से कहा, मेरी सास मुझको बहुत परेशान करती है, तो कोई ऐसा तावीज़ दे दो कि जिसकी वजह से मैं अपनी सास को काबू में कर लूँ। तो उसने कहा ठीक है, तो उसने एक तावीज़ बना कर दिया, और तावीज़ ऐसा बना कर दिया उसने कि सबसे पहली बात तो ये तावीज़, जब तुम्हारी सास बोलने लगेगी तो सबसे पहले इसको मुंह में रख लेना, और दूसरी चीज़ का दूसरा काम ये करना कि आज से तुम अपनी सास को खूब अच्छे से अच्छा उमदा से उमदा खाना खिलाओ, जितना तुमसे हो सके उसकी खिदमत करो, एक महीने के बाद मुझसे आकर के मिलना। एक महीने के बाद गई तो उसने कहा, मौलाना हमको अब इस तावीज़ की ज़रूरत नहीं है। उसने कहा क्यों, तो उसने कहा कि अब हमारी बड़ी अच्छी दोस्ती हो गई है, हम एक दूसरे को चाहने लगे, एक दूसरे के बगैर हमारा गुजर बसर ही नहीं हो रहा है। कहा ऐसा क्यों हुआ, तो उसने कहा कि जब मैं उनको खाना खिलाने लगी, उनके साथ उठने बैठने लगी, उनके दुख दर्द में शरीक होने लगी, तो वो भी मुझको मुझ पर अपनी मोहब्बत का और अपनी अपनाइत का और अपने प्यार का सागर मुझ पर उड़ेलने लगी। तो उसने कहा कि दरअसल मैंने जो तुमको तावीज़ दिया था उसमें कुछ लिखा नहीं था, रिश्तों को मोहब्बत से जोड़ा जाता है, एक दूसरे की खिदमत से, एक दूसरे के हुकूक अदा करने से, एक दूसरे को बर्दाश्त करने से रिश्ते जुड़ जाते हैं। तो प्यारे भाइयों, लेन देन, हदिया, इन चीज़ों के ज़रिए से भी आपस की जो नाचाकी है, आपस की जो दूरी है, वो ख़त्म की जा सकती है। इसी तरह से अगर बीवी की कितनी भी बड़ी गलती हमारे सामने आ जाए, तो फौरी तौर पर मैंने बताया कि उसकी तहकीक करते न फिरें, बल्कि कम से कम उसको दो नमाज़ों के औकात तक उसको हम डिले कर दें। मिसाल के तौर पर अभी हमारे सामने शिकायत हुई, वालदा ने शिकायत की, बहन ने शिकायत की, तुम्हारी बीवी ने ऐसा किया है, तुम्हारी बीवी ये कह रही थी, तो उसको हम कुछ देर के लिए, कम से कम दो नमाज़ों के लिए हम उसको इग्नोर कर दें। दो नमाज़ों का मतलब ये है कि कम से कम दो तीन चार घंटे पाँच घंटे हम उसको इग्नोर कर दें। इसका फ़ायदा क्या होगा, इसका फ़ायदा ये होगा कि वो जो गुस्से का वक्त है, गुस्से का जो टाइम है, एक दूसरे जो तहकीक का जो वक्त है, वो ख़त्म हो जाएगा, सब आपस में अपनी अपनी जगह पर शांत हो जाएंगे, फिर उसके बाद अगर हम समझाएंगे तो इंशाअल्लाह उसके बाद समझ में आएगी, और समझाने का अंदाज़ भी अच्छा होना चाहिए। जैसे कि मिसाल के तौर पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के समझाने का अंदाज़ ये था, मा बालुन निसा, कि औरतों को क्या हो गया है, तो हम इस अंदाज से भी समझा सकते हैं कि भाई ये औरतों को न जाने क्या हो गया है कि वो अपने घरों की बातें दूसरों के घरों में पहुंचाती हैं। मुझे तो भाई ऐसी औरतों से बड़ी चिढ़ है, और मुझे उम्मीद है कि तुम ऐसा नहीं करती होगी, अगर वो अक्लमंद होगी तो समझ जाएगी कि मेरा शौहर कहना क्या चाहता है। इसी तरह से हम ये भी कह सकते हैं कि बहुत सारी औरतों की बातें, बहुत सारी औरतें ऐसी हैं जिनकी अजीब आदत होती है कि वो इधर की बात उधर, उधर की बात उधर, लगाई बुझाई का काम करती हैं, चुगलखोरी और लड़ाई और झगड़े की बातें करती हैं। कितनी बुरी औरतें हैं ये, मुझे ऐसी औरतों से बड़ी नफरत है।
تو وہ خود بخود سمجھ جائے گی کہ میرے شوہر کو یہ بات پسند نہیں ہے اور میرے اندر یہ برائی ہے، لہذا مجھے پہلی فرصت میں اس کو چھوڑ دینا چاہیے۔ تو ایک طریقہ یہ ہے۔ اسی طرح سے کبھی بھی ماں ہو یا بہن ہو یا بیوی ہو، ایک دوسرے کے سامنے نہ سمجھائیں، کیونکہ اس میں ایسا ہوتا ہے کہ اپنی توہین سمجھتی ہیں اس میں کہ مجھے تم نے اپنے ماں کے سامنے رسوا کر دی، تم نے اپنی بہن کے سامنے ایسا کر دیے۔ ماں کہتی ہے تو نے میری اپنی بیوی کے سامنے میری کوئی عزت نہیں رکھی، بیوی کے سامنے تو نے کچھ بھی بول دیا مجھ کو، میرا کوئی مقام اور مرتبہ تیرے سامنے نہیں ہے۔ یا اسی طرح سے جب ہم سمجھائیں تو مثالیں دے کر نہ سمجھائیں کہ فلاں محلے میں دیکھ اس کی عورت کتنی اچھی ہے، کتنے اچھے سے گھر لے کر کے چل رہی ہے، آپس میں کتنے مل جل کر سب رہتے ہیں، میری بہن کو دیکھ کیسے اپنے بچوں کی پرورش کرتی ہے۔ تو اس سے کیا ہوگا؟ اس سے اصلاح کبھی نہیں ہوگی۔ مرد کا کام یہ ہے کہ اصلاح کے لیے محبت، اپنائیت، نرم دلی، برداشت، ہمدردی، یہ چیزیں اس کے اندر ہونی چاہیے۔ سخت کلامی، تلخ کلامی، یہ چیزیں جس وقت ہم اصلاح کر رہے ہوں یا جس وقت ہم سمجھا رہے ہوں بالکل اتنا ہی دور ہونا چاہیے جتنا کہ مشرق اور مغرب کے درمیان دوری ہے۔ تو محبت، اپنائیت، ہمدردی، صبر اور برداشت، یہ چیزیں سامنے رکھتے ہوئے ایک خاص وقت میں اگر ہم اس کو سمجھانے کی کوشش کریں گے، بہتر انداز میں سمجھانے کی کوشش کریں گے، تو انشاءاللہ اس کے بعد سمجھ میں آ جائے گی۔ تو پہلی بات یہ کہ بیوی کی طرف سے یا عورت کی طرف سے یا بہن کی طرف سے جو شکایتیں آئیں، ان شکایتوں کو فوری طور پر لے کر کے آدمی الجھ نہ پڑے اور فوراً تحقیق کرنا شروع نہ کر دے کہ بہن نے ایسا بولی، ماں تو ایسا بول رہی تھی، یا ماں کے پاس جا کر کے، بہن کے پاس جا کر کے، میری بیوی تیرے بارے میں ایسا بول رہی تھی، تو نے ایسا کیوں بولی۔ ایسی تحقیق نہ کرتے ہوئے اس کو دوسرے وقت کے لیے ہم اٹھا کے رکھیں، تو انشاءاللہ دیکھیں گے کہ جو گھر کا ماحول ہے انشاءاللہ وہ بہتر بنے گا۔ اسی طرح سے بیوی کے سلسلے میں ہمارا جو سوچنے کا معیار ہے، اس معیار سے تھوڑا ہم نیچے آئیں۔ مردوں کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ ان کی سوچ یہ ہوتی ہے کہ جب میں گھر میں آؤں تو بیوی میرا خوش دلی کے ساتھ استقبال کرے، مسکراتے ہوئے استقبال کرے، وہ گھر کا پورا کام کاج کر بھی سب کچھ رکھ کے ریڈی کر کے رکھے، میں جیسے گھر میں آؤں تو بالکل ہاتھوں ہاتھ مجھے لے لے۔ لیکن پیارے بھائیوں، کبھی ہم نے یہ بھی سوچے کہ دن بھر جو وہ کام کر رہی تھی، بالکل چکی کی طرح پس رہی تھی، تمہارا، تمہارے بچوں کا، سب کا کام وہ سنبھالے ہوئے تھی، ایک مشین کی طرح پورا کام کر رہی تھی، کہ اگر آپ اپنے اس پورے گھر کے کام کو کرنے کے لیے اگر ایک خادمہ رکھ لیں، ایک ملازم رکھ لیں، کپڑا دھونے کے لیے ایک لانڈری رکھ لیں، ایک چوکیدار بھی رکھ لیں، تو جتنے احسن طریقے سے وہ ایک عورت ذات جو آپ کی بیوی ہے احسن طریقے سے پورے کام کو انجام دیتی ہے، یہ پوری فوج مل کر کے بھی اس طرح کے کام انجام نہیں دے سکتی ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ اس کی ان تمام چیزوں کو مد نظر نہ رکھتے ہوئے ہمارا معیار یہ ہوتا ہے، ہمارے سوچنے سمجھنے کا معیار ہوتا ہے کہ ہم جب آئیں تو خوش دلی کے ساتھ ہمارا استقبال ہو، مسکراتے چہرے کے ساتھ ہم پر واری جائیں۔ پیارے بھائیوں، تو اس لیے ہم اپنے معیار سے تھوڑا نیچے اتریں، اپنے معیار سے نیچے اتریں، احساس پیدا کریں کہ واقعی یہ بھی اللہ کی بندی ہے۔ ہم کیوں نہیں سوچتے کہ ہم گھر میں جائیں تو مسکراتے ہوئے جائیں؟ ہم کیوں نہیں سوچتے کہ ہم جائیں تو سلام کر کے اندر داخل ہوں؟ بھائی، تمام کی تمام چیزیں، پوری ذمہ داری صرف عورت کی تھوڑی ہی نہ ہے، ہماری بھی تو ذمہ داری ہے کہ گھر میں جب داخل ہوں تو سلام کر کے داخل ہوں، مسکرا کر کے داخل ہوں۔
تو ہوتا یہی ہے کہ سالہ سال گزر جانے کے باوجود ہم اپنے خود ساختہ معیار سے نیچے اترنے کی کوشش نہیں کرتے. تو کبھی جو ہمارا جو عرش پر جو عرشی معیار ہے ہمارا, اس عرشی معیار سے اتر کر اس فرشی مخلوق پر اگر ہم نگاہ ڈالیں گے تو انشاءاللہ ہمارا جو سوچنے کا معیار ہے انشاءاللہ اس سے ہم کہیں نہ کہیں نیچے اتریں گے اور ہمارا گھر ہمارا خاندان انشاءاللہ مضبوط بنے گا. اسی طرح سے اخلاق و کردار کے لحاظ سے ہم اپنے گھر والوں کے حق میں نرم ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, کامل ترین مومن وہ ہے جو اخلاق میں بہترین ہو اور اپنے گھر والوں کے حق میں نرم ترین ہو. تو نیکی کے معیار یہ نہیں ہے کہ دفتروں میں, کالجوں میں, اسکولوں میں, مدرسوں میں, مسجدوں میں ہم کس طرح سے رہتے ہیں, بلکہ نیکی اور بزرگی یہ ہے کہ ہم اپنی بیوی کے ساتھ, اپنے گھر والوں کے ساتھ کیسے رہتے ہیں, ہمارا رویہ ان کے ساتھ کیسا ہے, ہمارا برتاؤ ان کے ساتھ کیسا ہے, ہمارے اندر صبر اور تحمل کا کتنا مادہ پایا جاتا ہے. جلوت میں نہیں بلکہ خلوت میں دیکھنا چاہیے کہ کون کیسا ہے. پیارے بھائیوں, مرد کی ذمہ داری ہے کہ وہ ہنستا رہے, مسکراتا رہے, اپنے گھر میں اچھے سے رہے. اگر بیوی کوئی غلطی کر دے تو اس کی غلطیوں کو عفو درگزر سے کام بھی لے, غصہ برداشت کریں. اگر کہیں گھمانے پھرانے کا موقع ملے تو اس کو شرعی حجاب کے ساتھ اس کو باہر بھی لے جائے, گھمائے پھرائے بھی. ایسا بھی نہ ہو کہ گھر میں صرف قید کر کے رکھ دیا جائے, سال سال, ڈیڑھ ڈیڑھ سال, دو دو سال ہو جائے, نہ تو اس کے میکے بھیجا جائے اور نہ کہیں کسی تفریح مقام پر اس کو لے کر جایا جائے. ایسا نہیں ہونا چاہیے, بلکہ یہ تمام کی تمام چیزیں عبادت میں شمار ہوتی ہیں. ہم کہتے ہیں, سنتے ہیں بارہا کہ اگر بیوی کو پیار سے ایک لقمہ بھی کھلا دو تو وہ بھی صدقہ ہے. تو بیوی کو کھانا کھلانا بھی صدقہ ہے. یہ سب مردوں کے کام ہیں. ایک شوہر کا کام ہے جو ایک کام کرنے کے ہیں کہ اس کو اپنے گھر کو اگر مضبوط بنانا ہے, خاندان کو مضبوط بنانا ہے, تو اس کو ایک کردار ادا کرنے ہوگی. پیارے بھائیوں, کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہماری بیوی روٹھ جاتی ہے, ناراض ہو گئی, منہ بسور لیا اس نے, تو ہم بھی اس سے دو قدم آگے بڑھ کر کے اس سے بات نہیں کرتے, بلکہ اس کو مزید الٹا سیدھا بولنا شروع کر دیتے ہیں کہ کیا نخرے دکھا رہی ہیں اور نہ جانے کن کن القاب سے, آداب سے ہم نوازتے ہیں. لیکن آپ سوچو بھائیو کہ ہماری وہی بیوی جب وہ چھوٹی بچی تھی تو جب وہ منہ بسورتی تھی یا وہ جب تکلیف میں ہوتی تھی, روتی تھی, تو اس کے والدین وہ پورا کام چھوڑ کر کے, اگر 100 کام بھی کر رہے ہوں تو وہ پورا کام چھوڑ کر کے بیٹی کے پاس پہنچتے تھے, اس کے ناز و نخرے اٹھاتے تھے. وہی لڑکی جب بڑی ہوئی تو اس کے اپنا ایک حلقہ احباب بنا. اب اس کو کوئی تکلیف اور کوئی مصیبت پہنچتی یا کوئی پریشانی پہنچتی تو اس کی سہیلیاں اس کی دل جوئی کرتی, اس کے راز کو جان کر کے اس کو تسلی دیتی ہیں. لیکن اب جبکہ وہ شادی بیاہ کر کے آپ کے پاس آ گئی تو وہ کس کے پاس اپنے نخرے دکھائے, کس کے سامنے وہ منہ بسورے, کس سے اپنا دکھ اور تکلیف بیان کرے. اگر وہ چھوٹا موٹا کوئی ناز و نخرہ کر دے تو ایسی صورت میں ہماری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اس کے اس دکھ اور تکلیف کو سمجھنے کی کوشش کریں, کیونکہ اب یہاں پر اس کے گال کو تھپتھپانے والا اس کا باپ نہیں ہے, اس کے سر میں کنگھی کرنے والی اس کی ماں نہیں ہے, اس کے ہاتھوں میں مہندی لگانے والی اس کی سہیلیاں نہیں ہیں, یہاں پر ہم ہی سب کچھ ہیں. تو اگر یہ خدمت ہم انجام دیں گے تو انشاءاللہ ہمارا گھر مضبوط ہوگا, ہمارا گھر بنے گا, بگڑے گا نہیں. اسی طرح سے ہم شیریں کلام بنیں. شیریں کلام کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے بیوی کے ساتھ خاص طور پر نرم کلامی سے بات کریں, ترش روئی اور بد کلامی سے بات کرنے سے گھر ٹوٹ جایا کرتے ہیں. لہذا یہ بہت ضروری ہے کہ ہمارا لہجہ نرم ہو, ہماری زبان میں مٹھاس ہو. اور کبھی کبھی ایسا بھی ہونا چاہیے کہ ہمارے جو اپنے ملنے جلنے والے ہیں, ہمارے گھر والے ہیں,
तो फितरी तौर पर किसी किसी के अंदर होता ही होती है बात, क्यों तुर्श कलाम होता है या बहुत तेज़ बोलने वाला होता है, तो ऐसी सूरत में दूसरे लोगों की भी कभी काम है कि उसकी इस्लाह करें। अब उसको भी चाहिए कि वो दूसरों की इस्लाह कबूल करे, दूसरों की इस्लाह कबूल करे, उसके अंदर भी ये मादा होना चाहिए, अपनी इस्लाह करनी चाहिए उसको। घर वालों को बोल दे कि अगर मैं तुर्शरू हूँ, तुर्श कलाम हूँ या बदकलामी करता हूँ तो मुझे इस पर मुझे तंबीह करो, बताओ, ताकि मैं इस्लाह करूँ। अगर आदमी ये तसव्वुर करके ये काम करेगा इंशाअल्लाह उसकी इस्लाह होगी, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। प्यारे भाइयों, इसी तरह से एक काम ये भी है कि हम बीवी के कामों में अक्सर उसकी तारीफ़ किया करें। बीवी अगर कोई काम करती है तो उसकी तारीफ़ होनी चाहिए। सच बात तो ये है कि बीवी जो होती है वो काम की ज़्यादती से नहीं थकती जितना कि हौसला शिकनी से थकती है। वो घर का कितना भी काम हो, कितना भी काम हो, वो पूरा काम करेगी, लेकिन जहां आपने उसके हौसला शिकनी कर दी, जहां आपने उसका दिल तोड़ दिए, तो थोड़ा सा काम भी उसके लिए पहाड़ बन जाता है। तो इसलिए हम कामों की तारीफ करें। अब जिसके दिल में ये एहसास होगा कि वाकई ये भी अल्लाह की बंदी है, ये भी अल्लाह की मखलूक है, जैसे मुझको दुख और तकलीफ होती है, जैसे मुझको परेशानी होती है, जैसे मुझको थकन का एहसास होता है, ऐसे इसको भी इन चीज़ों का एहसास होता है, तो फिर अगर वो इन तमाम चीज़ों के बावजूद अगर वो आपकी खिदमत कर दे रही है, आपको चाय बना करके दे रही है, आपके कपड़े धुल दे रही है, आपके लिए खाना तैयार कर दे रही है, आपके कपड़े इस्त्री कर दे रही है, तो यकीनन आप उसके शुक्रगुजार बनेंगे, आप उसकी तारीफ करेंगे, आप उसको जज़ाकअल्लाह और शुक्रिया के अल्फाज से नवाजेंगे। लेकिन अगर दिल में यह एहसास हो क्या बीवी है, इसका तो काम ही यही है, अगर इसने खाना बना दिया तो कौन सा बड़ा कमाल कर दिया, कपड़े धुल रही है तो कौन सा बड़ा कमाल कर रही है, ये तो दुनिया की हर औरतें करती हैं, तो फिर ऐसा आदमी कभी भी किसी औरत की तारीफ नहीं करेगा, बल्कि उल्टा घर में लड़ाई झगड़े और फसाद का बायस बनेगा, घर तबाह बर्बाद कर देगा। लिहाजा हम इस बात को एहसास पैदा करें कि हमारी बीवी अगर हमारे लिए कोई काम कर देती है, हमको चाय बनाकर दे दे रही है, हमारे कपड़े इस्त्री कर दे रही है, हमारे बच्चों की खिदमत कर दे रही है, हमारे लिए खाना गर्म करके दे दे रही है, तो फिर ऐसी सूरत में अगर कुछ नहीं कर सकते तो शुक्रिया के अल्फाज ज़रूर बोल दिया करें। इतना भी नहीं कर सकते क्या? यकीन मानिए हमारा छोटा सा ये शुक्रिया कह देना, अल्लाह तुझे ज़्यादा खैर दे इतना कह देना, यकीन मानिए कि ये चीज़ें उसके लिए बहुत बड़ा सहारे का बायस बनेगी। ये चीज़ें करके देखिए, मैं यकीन के साथ कहता हूँ कि जितने भी शौहर यहाँ बैठे हैं, कभी आप प्यार से उसकी पेशानी पे बोसा ले लीजिए और इतना कह दीजिए कि आज तुम बहुत थक गए हो, बहुत काम किए, थोड़ी देर आराम कर लो, यकीन मानिए वो कितनी भी थकी होगी तो उसकी पूरी थकान दूर हो जाएगी और इससे घर का माहौल बनेगा, घर मजबूत बनेगा, खानदान मजबूत बनेगा। तो ये चीज़ें करने की ज़रूरत है। प्यारे भाइयों, इसी तरह से बीवी को दोस्त समझें, नौकर ना समझें। प्यारे भाइयों, आप बताइए कि क्या कोई शख्स अपने दोस्त के साथ तुर्श लहजा इख्तियार करता है, तलख कलामी से बात करता है, क्या अपने दोस्तों के साथ नौकरों जैसा सलूक करता है? हम कहेंगे कभी नहीं, क्योंकि अगर कोई शख्स अपने दोस्तों के साथ नौकरों जैसा बर्ताव करें, उनके साथ बदकलामी करें, तुरशरूई अख्तियार करें, तो फिर कहा जाएगा कि आदमी अकलमंद नहीं है, कोई अकलमंद आदमी ऐसा नहीं करेगा। और अगर वो ऐसा करेगा तो जाहिर सी बात है उसके जो आसपास जो यारों का जो हलका है, उसका अपना दोस्त अहबाब का जो एक हलका अहबाब जो बना हुआ है, वो सब उससे दूर हो जाएंगे। लेकिन आप देखिए कि बीवी हमारी सबसे बड़ी दोस्त है, इससे बेहतरीन और इससे अच्छी दोस्त कोई है ही नहीं। आप आजमा लीजिए, परेशानी और मुसीबत के वक्त आपके तमाम दोस्त आपसे दूर हो जाएंगे, लेकिन आपकी बीवी आपसे दूर
नहीं होगी, आपकी बीवी आपसे दूर नहीं हो सकती है। हत्ता कि अगर आप बीमार हो जाएं तो बसा औकात ऐसा भी होता है कि आपकी औलाद भी आपको छोड़ देगी लेकिन आपकी बीवी आपको नहीं छोड़ेगी, आपकी बीवी आपको नहीं छोड़ेगी। तो मेरे प्यारे भाइयों, हम बीवियों को अपना दोस्त समझें, उनको अपना नौकर ना समझें, उनको अपना गुलाम ना समझें, इससे घर बनता है, इससे खानदान मजबूत होता है, इससे बेहतरीन समाज और माशरा वजूद में आता है। इसी तरह से हम अपनी बीवियों की खिदमत का एहसास पैदा करें। प्यारे भाइयों, अब आप देख लो कि अगर कभी खुदा न खास्ता बीवी बीमार हो गई और उसी दरमियान हम भी बीमार हो गए, तो ऐसी सूरत में आप देख लो कि बीवी अपने तमाम दुख और तकलीफ को भूल करके वो आपकी खिदमत में लग जाएगी। यकीन मानिए, यहां पर जितने भी शौहर हैं सबको इसका ज़ाती तजर्बा है कि अगर दोनों बैकों बीमार हो जाएं तो वो आपको उठने नहीं देगी, आपकी तमाम खिदमत बावजूद ये कि वो भी बीमार है पूरे काम अंजाम देगी, वो पूरे काम अंजाम देगी। और ये तो आम बात है कि औरतें बहुत सारे जगहों पर उमूमन लास्ट में खाना खाती हैं कि पहले मर्दों को दे दो, कहीं खाना ना कम पड़ जाए, पहले मर्द खा लें उसके बाद वो जो बचा खुचा रहता है बेचारी खाती हैं। बहुत कम जगहों पर ऐसा होता है या बहुत कम ऐसे घराने और ख़ानदान हैं जहाँ पर पूरे घर वाले इकट्ठा बैठ कर खाना खाते हों, वरना उमूमन औरतें बेचारी बाद में खाना खाती हैं कि ताकि मर्दों को खाना कम ना पड़ जाए। और बसा औकात ऐसा भी होता है कि अगर कोई मेहमान आ गया घर में और खाना कम है तो बीवी उसके लिए भी कुर्बानी दे देती है, उसकी भी कुर्बानी दे देती है भले भूखी रह जाए वो। तो कहने का मतलब यह है कि इतनी सब कुछ कुर्बानियाँ हमारे लिए देती है, हम उससे बेनियाज कैसे हो जाएं? अगर वो कभी जबान चला दे या कभी हमारे सामने हमारी बात का कोई जवाब दे दे तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम उससे बदला लेने पर आ जाएं, उसको मारने मरने पर तुलाएं। तो बदला लेने का हमारे अंदर जज्बा नहीं होना चाहिए बल्कि उसकी खिदमत का एहसास हमारे अंदर होना चाहिए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के ताल्लुक़ से आता है कि एक मरतबा एक शख्स उनके पास अपनी बीवी का मुकदमा लेकर आया कि जाकर के उनसे शिकायत करेंगे कि हमारे घर में बड़ा मसला है, मेरी बीवी बहुत परेशान करती है, यानी हर वक्त लड़ाई झगड़े का माहौल बना रहता है घर में। वो शख्स जब आया तो उसने देखा कि यहाँ पर खुद ही हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु बाहर खड़े हैं और अंदर से आवाज़ें आ रही हैं। वो आदमी जाने लगा तो उन्होंने कहा, भाई क्यों आए थे, क्या मसला है? उन्होंने कहा, मैं आया था किसी काम से लेकिन मैं जा रहा हूँ, मेरा काम हो गया है। तो उसने कहा, क्या मसला है? कहा, मैं क्या बताऊँ, आया था अपने घर की परेशानी बताने लेकिन यहाँ पर तो खुद अलग ही एक परेशानी खड़ी हुई है। तो उन्होंने कहा, मेरे भाई ये हमारी बीवी है, हमारी कितनी खिदमत करती है, ये हमारे कपड़े धुले, हमारे बच्चों को देखे, हमारे लिए खाना बनाए, हमारे नाजो नखरे उठाए, इतना सब कुछ करने के बाद अगर वो दो चार बातें बोल दे तो क्या है, क्या हर्ज है इसमें? तो इसलिए हम उनकी खिदमत का एहसास पैदा करें अपने अंदर, हम बदला लेने पर ना आए। प्यारे भाइयों, इसी तरह से अगर जो उज्र हम अपनी बहन के लिए या अपनी बेटी के लिए तलाश करते हैं वही उज्र हम अपनी बीवी के लिए भी तलाश करने की कोशिश करें। मिसाल के तौर पर हमने अपनी जहां बेटी दी है या बहन दी है अगर वहां से शिकायतें आ रही हैं तो हम क्या उज्र तलाश करेंगे कि भाई अभी बच्ची है, अभी नादान है, अभी उसने दुनिया नहीं देखा है, अभी बहुत छोटी है, अभी वो घर के माहौल को समझ नहीं पाई है, यही सब उज्र तलाश करेंगे कि नहीं तलाश करेंगे? तो फिर हम अपनी बीवी के लिए हम ये उज्र क्यों नहीं तलाश करते कि जब हमारे पास हमारी माँ की शिकायत आए, हमारी बहन की शिकायत आए तो हम कहें कि अम्मी अभी तो नई नई है, अभी तो आई है ये घर से, अभी हम आहंग नहीं हुई है, ये अभी मिजाज नहीं मिला इसका, अभी छोटी बच्ची है, उसको इन तमाम चीज़ों का तजर्बा नहीं है, थोड़ा बर्दाश्त करें, सब्र करें, थोड़ा सिखाएं इसको। तो अगर ये उज्र तलाश करेंगे इंशाल्लाह, जो उज्र हम अपनी बहनों के लिए अपनी बेटियों के लिए तलाश करते हैं तो इंशाल्लाह घर का माहौल बनेगा, बिगड़ेगा नहीं।
कह रहे भाइयों, इसमें एक बात ये भी याद रखें कि बहन और बेटी को तो छोड़ दें हम, अगर कोई शख्स जो मेयार हम रखते हैं अपनी बीवी के ताल्लुक से कि ऐसी और ऐसी होनी चाहिए और उसके अंदर ये खूबियां होनी चाहिए, तो अगर कोई बाप वही मेयार हमारे अंदर तलाश करना शुरू कर दे, या दुनिया भर के पूरे बाप वही चीज़ें जो हम अपनी बीवी के अंदर तलाश करना चाहते हैं वही हमारे अंदर तलाश करना शुरू कर दे, तो हम किसी के दामाद ही नहीं बन पाएंगे। मिसाल के तौर पर हर बाप ये सोचने लगे कि जो लड़का हो वो आला ख़ानदान का हो, जैसे सैयद ख़ानदान का हो। इसी तरह से तक़वा और परहेजगारी में सहाबे कराम की मैं आपको पूरा उतरता हूँ। तालीम के लिहाज से वो बड़े से बड़ा साइंटिस्ट हो, इंजीनियर हो, डॉक्टर हो। अखलाक़ एतबार के लिहाज से वो किसी अच्छे आदमी का तसव्वुर उसके जहन में हो। ऐसे ही बहुत सारी चीज़ें अगर कोई शख्स कोई बाप अपने जहन में रखे, तो आप क्या सोचते हैं कि आप किसी के दामाद बन पाएंगे? कभी नहीं बन पाएंगे। इसलिए कि वो भी हर वक्त हमारे अंदर कीड़े निकालेगा। तो जैसे हम अपनी बीवियों के अंदर कीड़े निकालते हैं या हमारे घरों में कीड़े निकाले जाते हैं, इसकी वजह से घर तबाह बर्बाद हो जाते हैं। होता यह है कि घरों में अगर बीवी से हमारी बीवी से कोई गलती हो जाए तो सास और ससुर जज बन जाते हैं, भाउज और ननद बड़ी ये दोनों वकील बन जाएंगी, और जो घर के काम करने वाली है और छोटी नजरें गवाह बन जाती हैं, और फिर मुकदमा शुरू, अदालत लग गई, फिर उसको ताने दिए जाते हैं, उसकी मामूली मामूली गलतियों को उजागर करके उसको बताया जाता है, उस पर हर तरह से तीर चलाए जाते हैं। बल्कि यही नहीं, बसा औकात तो ऐसा होता है कि उस मासूम और बेचारी के ख़ानदान वालों को भी उसमें लपेटा जाता है कि तेरे ख़ानदान वाले ऐसे हैं, तेरे ख़ानदान वाले वैसे हैं। तो आप ना सोचिए कि ऐसे लोगों के बारे में अगर कोई शख्स हमारी बहन के साथ हमारी बेटी के साथ ऐसा करे तो उनके ताल्लुक से हमारा क्या ख्याल होगा? हम अच्छा बता सकते हैं कि अच्छे लोग हैं वो? यकीन हम कहेंगे कि बड़े नालायक लोग हैं, अच्छे लोग नहीं हैं जो हमारी बहन को हमारी बेटी को सताते हैं। तो जब आप उनके ताल्लुक से तसव्वुर रखते हैं तो आप कैसे सोचते हैं कि हमारे ताल्लुक से कोई अच्छा गुमान करेगा जब हम किसी की बहन को किसी की बेटी को सताएंगे, उसको परेशान करेंगे, घर में अदालत लगा करके उसकी एक एक गलती को गिनाया जाएगा, उसको बताया जाएगा, एक एक चीज़ की निशानदेही की जाएगी। तो ये बहुत ज़रूरी है भाइयों कि हम जो उज्र अपने बहन के लिए अपनी बेटी के लिए तलाश करते हैं वही उज्र अपनी बीवी के लिए भी तलाश करें ताकि घर का माहौल बने। इसी तरह से हम अपने गुस्से पर काबू रखने की कोशिश करें। हदीस में आता है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तुम में से किसी को गुस्सा आए तो फौरन खामोश हो जाए या फिर अपनी जगह को तब्दील कर दे, या अगर खड़ा है तो बैठ जाए। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि जब हम बाहर से घर में आए, तो चाहे हम नौकरी कर रहे हों, चाहे दफ्तर में हों, चाहे दुकान में हों, चाहे मुलाजमत कर रहे हों, कुछ भी कर रहे हों, तो वहाँ की जो टेंशन है उसको वहीं पर रखकर आएँ। जब घर में आएँ तो घर में मुस्कुराते हुए आएँ, सलाम करके दाखिल हों। इसके बहुत सारे फ़वाइदे हैं। जैसा कि मैंने शुरू में बताया कि हमारा यह तसव्वुर होता है कि जब हम घर में पहुँचे तो हमारी बीवी बिल्कुल तैयार बैठी रहे, रेडी रहे कि मुस्कुरा कर हमसे मिले और हमारा इस्तकबाल करें। लेकिन हम अपने बारे में नहीं सोचते कि यार हम जो हमारे पास जो इतना टेंशन है उस टेंशन को लेकर घर में जाएंगे तो घर का माहौल क्या होगा। तो हमारी भी तो कुछ जिम्मेदारी है कि हम घर के माहौल को बेहतर बनाने में अपना किरदार अदा करें, क्योंकि गुस्सा जो है वो घरों को तबाह बर्बाद कर देता है। लेकिन अगर गुस्से के वक्त काबू पाया जाए, गुस्से को बर्दाश्त किया जाए, तो इंशाअल्लाह हम देखेंगे घर का माहौल बेहतर बनेगा। इस सिलसिले में किसी दाना ने कहा है कि अपने घरों में एक पर्ची लिखकर लगा दो और उस पर यह लिख दो कि अल्लाह को तुझ पर इससे ज़्यादा कुदरत है जितनी तुझको अपनी बीवी बच्चों और मातहतों पर कुदरत है। यानी आदमी अपना जोर किस पर चलाता है,
अपना गुस्सा किस पर चलाता है, जिसको कमज़ोर समझता है। जब आदमी को यह इस्तेज़ार होगा, यह एहसास होगा कि मेरा रब इससे ज़्यादा कुदरत वाला है, अल्लाह का गुस्सा मुझ पर भी नाज़िल हो सकता है, तो फिर आदमी का गुस्सा काफ़ुर हो जाएगा। फिर वो अपने बच्चों पर, अपनी बीवी पर, अपने घर वालों पर शफ़क़त और रहमत का मामला करेगा। फिर वो गुस्से पर काबू करने वाला बन जाएगा। और अगर ये तूतू मैमे, ये बब्बा की ये जिग अगर ख़त्म ना हो, तो जो नस्ल है ना, जो औलाद है, ये तबाह बर्बाद हो जाती है। अगर इसको ख़त्म कर दिया जाए तो समझ लीजिए कि औलाद पर बहुत बड़ा रहम है। आप खुद सोचो कि जिस बच्चे के मासूम जहन पर हमेशा वालिद का तमाचा और दादी की झिड़कियाँ और जिसके कानों में हर वक्त माँ बाप के लड़ाई झगड़े और किचन से माँ के रोने की आवाज़ अगर उसके कानों में गूंजेगी, तो आप बताइए कि उसकी सलाहियतें परवान चढ़ सकती हैं? ऐसा बच्चा गबी बन जाता है, डल बन जाता है, उसकी तमाम सलाहियतें मर जाती हैं। वो जो बेहतरीन कारकर्दगी अंजाम दे सकता था इस कायनात के अंदर, उसकी तमाम सलाहियतें ख़त्म हो जाती हैं और बिल्कुल डल बन जाता है, क्योंकि उसके जहन में यही चीज़ें चलती हैं। बसा औकात तो बच्चे डर का शिकार हो जाते हैं। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम इस पर काबू पाएँ। प्यारे भाइयों, हम अपने घरों को दीनदार बनाएं, दीनदारी का माहौल पैदा करें घर में, खुसूसन बीवी को दीनदार बनाने की कोशिश करें। दीनदारी में ज़रूरी नहीं कि आप, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि जो खुद तो नमाज नहीं पढ़ते लेकिन चाहते कि मेरी बीवी नमाजी हो, खुद तो कोई नेक काम नहीं करेंगे लेकिन चाहेंगे कि मेरी बीवी बड़ी नेक हो, सदका खैरात करें, नमाज रोज़ा करें, कुरान की तिलावत भी करें, सब कुछ करें, लेकिन खुद को सदूर रहते इससे। तो इसलिए सबसे पहले ज़रूरी है कि आप खुद दीनदार बनिए। जब खुद दीनदार बनेंगे और घर का माहौल इस तरह बनेगा, तो फिर आप देखेंगे कि इंशाअल्लाह जो हमारी जो बीवियों की जो दिल की जो ज़मीन है, इंशाअल्लाह उसका दिल खुद पुकार कर कहेगा कि अब इस ज़मीन पर ईमानियत का जड़ आना चाहिए, इस पर अब इबादत का तना लगना चाहिए, अब इस पर फ़राइज़ और वाजिबात की शाखें लगनी चाहिए, अब इस पर अखलाकियात के फल आने चाहिए और अब इसके अंदर अखलास का रस भी पैदा होना चाहिए। और यह उसी वक्त होगा जबकि हम खुद अपने अंदर तब्दीली लाने की कोशिश करेंगे। हम खुद तो करते नहीं, लेकिन हम ये तवक्कात पूरी अपनी बीवी से वाबस्ता करते हैं कि तमाम की तमाम चीज़ें उसके अंदर आ जाएं। लिहाजा ये बहुत ज़रूरी है कि हम इस चीज़ को समझने की कोशिश करें। ये चीज़ें तो बहरहाल वालिदैन की ज़िम्मेदारी है कि अपनी लड़कियों की बेहतरीन तालीम और तरबियत के लिए कोशा रहें। अब आपने उससे शादी कर ली है तो हमारी भी ज़िम्मेदारी बनती है कि अब उसकी तालीम और तरबियत का इंतज़ाम करें। उसके लिए हम किसी आलिमा को रख सकते हैं, घर में मियाँ बीवी दोनों बैठ करके पढ़ सकते हैं। मिसाल के तौर पर अगर हम दोनों पढ़ना नहीं जानते हैं तो किसी शख्स को या किसी आलिमा को, किसी मुअल्लिमा को, किसी आलिम दीन को रख करके पढ़ाई करें। इसलिए कि अल्लाह ने हम पर जिम्मेदारी दी है, या अय्युहल्लज़ीन आमनू क़ू अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा, खुद भी आग से बचाओ और अपने अहल वयाल को भी जहन्नम की आग से बचाओ। तालीम बालिगात का हम इंतज़ाम कर सकते हैं, महल्ले के तमाम लोग मिल करके ये काम कर सकते हैं कि भाई तालीम बालिगान जिस तरह से होता है, जहाँ मर्दों की तालीम का एक हम वो बना सकते हैं, खाका बना सकते हैं कि ईशा की नमाज के बाद या किसी और वक्त में तमाम मर्द हजरात बैठ करके जिनको कुछ नहीं आता है वो आकर के यहाँ पढ़ें लिखें। ऐसे ही तालीम बालिगात लड़कियों का भी किया जा सकता है कि उनको मुख्तसर छोटी छोटी चीज़ें, नमाज की दुआएं हैं, नमाज की सूरतें हैं, ये तमाम की तमाम चीज़ें उनको सिखाई जाएँ। तो ये महल्ले के लोगों का भी काम है, लेकिन मर्द होने के नाते से ये हमारी भी ज़िम्मेदारी बनती है कि हम उसकी इस्लाह की कोशिश करें, उसकी दीनी तालीम तरबियत की कोशिश करें, वरना क़यामत के दिन इसके बारे में भी सवाल होगा। ये बात याद रखें, जब तक वो माँ बाप के पास थी तब तक तो मामला अलग था, वो उसके माँ बाप से वहाँ अलग पूछा जाएगा, लेकिन जब बीवी बनकर हमारे पास आ गई तो अब हमसे भी सवाल होगा। तो इसलिए प्यारे भाइयों, बहुत ज़रूरी है कि हम अपने अपने दायरे में रहते हुए अपना किरदार अदा करेंगे, तो इंशाअल्लाह घर का माहौल सुधरेगा, ख़ानदान मजबूत बनेगा, घर मजबूत बनेगा और बेहतरीन समाज और माशरा इंशाअल्लाह सामने आएगा और एक सालेह माशरा वजूद में आएगा।
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور خاندان کو بنانے میں ہمارا جو ایک مردوں کا جو کردار ہوتا ہے اس کردار کو پوری طرح سے نبھانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شکراً یا ربی شکراً، قلبی شکراً.